क्या दुख है किसी को बता नहीं सकता। तू छोड़ रही है तो इसमें तेरी क्या खता। हर शख्स मेरा साथ निभा नहीं सकता। और पूछते रहते हैं लोग अक्सर, अब किसके लिए जिंदा हूँ बता नहीं सकता। और वैसे तो तेरी आंखों का एक आंसू मुझे हिला सकता है, वरना कोई तूफान मुझे हिला नहीं सकता। वरना कोई तूफान मुझे हिला नहीं सकता।